ये एक ब्रीफ केस है जिसके अंदर एक मैकेनिकल मोड का वेंटिलेटर प्लस पूरा का पूरा ऑक्सीजन सपोर्ट या पेशेंट रिससिटेशन सपोर्ट का सामान इसके अंदर डाला गया है, जिसमें सक्शन, इंट्यूबेशन का सामान और पेशेंट शिफ्टिंग का पूरा सामान इसके अंदर डाला गया है। मैनुअल रिससिटेटर है इसमें। अगर हम बात करें आज मास्क, जो कल 30 रुपये का मास्क था आज 400 का बिक रहा है, बट ये आज भी उसी रेट में अवेलेबल है जो आज से 10 साल पहले बिकती थी। जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें, ये हमारा जो इमरजेंसी रिससिटेशन किट है कम से कम 20 के करीब जम्मू में लगी हुई हैं। बट जम्मू के बाहर जैसे कोंकण रेलवेज़ हैं, गोवा है, डिफरेंट गवर्नमेंट्स में हमने काफ़ी दिए हुए हैं। इसको एनडीएमए ने अप्रूव किया हुआ है, नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी जो है उसका भी रिकमेंडेशन था। डिफरेंट सीआरपीज़, पैरामिलिट्रीज़ में हमने दिया हुआ है। इंडिया से बाहर भी हमने काफ़ी बेचे, बट बदकिस्मती से जम्मू में ये कोई नहीं बिका अभी तक, क्योंकि हमारे जम्मू के डॉक्टर को शायद ये पसंद नहीं आया, या उनकी परचेजिंग लिमिटेशंस थी कुछ ऐसी कि वो उसको ख़रीद नहीं पाए। कश्मीर के साथ कोई मेरा जाति कोई दुश्मनी नहीं, ना उनके साथ कोई ख़ास हमदर्दी है, जहाँ जम्मू के साथ मेरी कोई इस तरह का डिफरेंसेस नहीं है। बट कश्मीर में मैंने देखा पेशेंट केयर को प्रायोरिटी दी जाती है। चाहे वो परचेजिंग की बात करें, चाहे किसी भी चीज़ की बात करें, वो पहले इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि अगर सरकार ने पैसा दिया उसको यूटिलाइज़ करना है, अगर सरकार ने पैसा दिया उसको पेशेंट केयर में लगाना है। जम्मू में भी ऐसा किया जाता होगा, बट जम्मू में रूल्स रेगुलेशन इनका हवाला ज़्यादा दे दिया जाता है, और इन चीज़ों को वो जिसे हम कहते हैं डिले करना, जहाँ इसको टालने वाला सिस्टम ज़्यादा चलता है, ये मुझे कई बार पसंद नहीं आया बीइंग ए जम्मूटी। जिधर पूरा आईसीयू सपोर्ट नहीं अवेलेबल है, सरकार उसके लिए वेंटिलेटर खरीद रही है। अखबारों में जगह जगह हम पढ़ रहे हैं लाखों रुपया, करोड़ों रुपया सरकार खर्च कर रही है, लेकिन अभी हकीकत ये है वेंटिलेटर ग्राउंड पे आए नहीं हैं। बट अगर पेशेंट को शिफ्ट करना है, पेशेंट को बचाना है, ब्रॉड डेड नहीं लाना है, तो उसके लिए काफ़ी कारगर है। ये डॉक्टर सारे समझ पाएंगे। ये एक सक्शन है, फुट सक्शन जिसे बोला जाता है। Bu da sık işte vardı bundan sonra. मेरी बात